सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों हमारे चैनल को और आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को कीजिए प्रेस। तो स्वागत है फिर से एक बार आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों यह है हीरो होंडा की CD100 एसएस बाइक। आप तो पहचानते ही है दोस्तों अपनी ही बाइक है। दोस्तों इसमें आजकल एक प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों, जिससे बहुत परेशानी हो रही है। अभी दोस्तों मैं आपको बताता हूँ प्रॉब्लम क्या है। ये देख सकते हैं दोस्तों, ऐसा हो रहा है जब दोस्तों कोई कोई कितनी भी स्पीड होने दो गाड़ी को, और अगर हम ब्रेक मारेंगे तो दोस्तों खटक करके ये रुक जाता है। तो दोस्तों इसके ब्रेक लाइनिंग में कुछ गड़बड़ी है, ऐसा मुझे लग रहा है। तो दोस्तों इस सबसे पहले इसका लाइनर चेकअप करेंगे। उसके बाद दोस्तों हम देखेंगे इसको, और कुछ क्या हुआ है, क्या क्या हुआ है वो सब दोस्तों मुझे अब इसका पहिया खोलने के बाद ही पता चलेगा। तो दोस्तों आप भी इस परेशानी को अगर फेस कर रहे हैं तो दोस्तों हमारे इस वीडियो को देखिए। हम दोस्तों प्रॉब्लम का सोल्यूशन तो करेंगे दोस्तों, थोड़ा वक्त जाएगा लेकिन करेंगे। दोस्तों फटाफट से ये सब टायर वगैरह, इसका टायर मैंने बाहर निकाल लिया है। अंदर में दोस्तों बहुत सारा मतलब डस्ट था, तो दोस्तों उसे मैंने क्लीन किया है। और दोस्तों हुआ क्या है, इस ड्रम में दोस्तों एक गांठ आ चुकी है। तो दोस्तों उसके वजह से इतना प्रॉब्लम होगा ऐसा तो मुझे नहीं लग रहा। तो दोस्तों यहाँ पे देखा तो मुझे और एक इसमें नज़र आया चीज़, वो मैं आपको बताता हूँ। ये तो दोस्तों इसके लाइनर्स है दोनों, ये दोस्तों अभी मैंने पॉलिश किया है। दोस्तों इस पे इतना कार्बन ज़्यादा था कि दोस्तों ब्रेक अगर लग भी जाता ना, तब भी दोस्तों गाड़ी जो है रुकती तो थी, मगर दोस्तों झटके मार रही थी। और दोस्तों यहाँ पे अंदर में भी बहुत सारा डस्ट था। अभी दोस्तों मैं इस घाट को क्लियर करने के लिए यहाँ पे रब पॉलिश पेपर का यूज़ करूँगा। नॉर्मली दोस्तों यहाँ पे यूज़ करूँगा और वापस टायर लगा के देखते ही होता क्या है दोस्तों। तो चलो ये फटाफट हमारा वर्क हो चुका है कंप्लीट। जिस तरह से दोस्तों हमने लाइनर पॉलिश किया है उसी तरह से आपको करना है। तो दोस्तों अभी मैं आपको टायर घुमा के दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, अभी दोस्तों आवाज़ नहीं आ रही, कटक करके आवाज़ जो आती थी। तो दोस्तों ये देखिए, मैं इमरजेंसी में लगा रहा हूँ ब्रेक, फिर भी नहीं आ रही। ये देखिए दोस्तों, आवाज़ हमारी हो चुकी है ख़त्म, प्रॉब्लम का हुआ है सॉल्व आउट। सो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ठोक दीजिए।